हेलो एंड अ वेरी गुड इवनिंग फ्रेंड्स। आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आज मैं आप लोगों के साथ अनबॉक्सिंग करूँगी अपना न्यू वीवो का फ़ोन जो मुझे मेरे हस्बैंड ने मेरे बर्थडे पे गिफ्ट दिया है। और गाइस, अगर फ़ोन गिफ्ट पे मिले तब तो वो और भी खुशी की बात होती है ना। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं इस बॉक्स को और देखते हैं कि ये फ़ोन का लुक्स कलर कैसा है। चलिए